जाना, चांद के पार है जाना, चांद के पार है जाना। नमस्ते संगीत प्रेमियों, अब पेश है डीजे की दुनिया का बेताज बादशाह डीजे आशीष झारखंड। जब नाम ही इतना बड़ा हो तो साउंड की बात ही ना करे तो तैयार हो जाइए अब एक जबरदस्त साउंड चेक के लिए। तो सबसे पहले हम बेस को चेक करेंगे। बेस चेक कंप्लीट। अब हम वोकल को चेक करेंगे। तुमको चलना है, बात ये सही है, बात ये सही है। देखो तुम्हारी मंजिल रास्ता देख रही है, रास्ता देख रही है। वोकल चेक कंप्लीट हुआ। अब एक जबरदस्त वाइब्रेशन चेक करेंगे जो धरती हिला देगा। Welcome everybody. This is the DJ आशीष झारखंड। तुम हमेशा मुझे चांद के पार ले जाना चाहते थे ना चंदर। मुझे तो चांद के पार पहुंचा दिया। मैं तो सितारा बन गई, लेकिन तुम खुद क्या बन गए चंदर। मैं जानती हूँ कि पहले तुमने स्टूडियो बेचा, फिर कैमरा और फिर घर, और अब मुझे छोड़ा है मुंबई में पिकनिक के लिए। कब तक जिंदगी से भागते रहोगे चंदर, कब तक? साउंड चेक की सारी कड़ियां कंप्लीट हो चुकी है। अब हम सारे सिस्टम को एक साथ में बजाते हैं। डीजे आशीष झारखंड।
आशीष झारखंड आशीष झारखंड DJ Ashish in the mix. DJ Ashish in the mix. DJ Ashish in the mix. DJ Ashish in the mix.